ये क्या है? अरे कहना क्या चाहते हो? इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? बुढ़िया को फोन। हे भगवान, ये डैन ने बेरो किया पड़ जाए कि मैं 2 मिनट चैन की सांस ले ली। जब डैन खरा हुआ नहीं, जनता सारा टीबी का मरीज है, सारा दिन डांसतो रहे। और 2 मिनट जब घरों बारह जावे तो भी न थ्यावस कोनी ना मन जक लेन दे। फट फण मिला दे को। हेलो बेटा भीननी, खाना का मां के बनायो है? अरे खत्म होएडा डैन, कई साबु तेरी जीभ लपर लपर करनी, मेरो जी इया करे तने खाना का मां जमाल को तो खवा दूं। और ये डैन ने चाहे कुछ भी खवा दो, खा के एक ही बात कहो, बोटा बिया तो बढ़िया बनाओ।